वेलकम टू न्यूज़ बाबा यूट्यूब चैनल। जहाँ दोस्तों बात करने वाले हैं एसएससी सीएचएसएल 2018 के बारे में। जहाँ दोस्तों एसएससी सीएचएसएल 2018 की जो भर्ती है उसका रिटन एग्ज़ाम हो चुका था और साथ में जो है सेकंड पेपर भी हो चुका था। उसके बाद उन दोनों का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका था, तो उसके बाद अब टाइपिंग टेस्ट होना है। जहाँ दोस्तों आपको टाइपिंग टेस्ट के बारे में बताने वाला हूँ कि आपकी टाइपिंग टेस्ट की जो एग्ज़ाम डेट है, यानी कि टाइपिंग टेस्ट की जो डेट है वो आ चुकी है। आप लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है। जिन कैंडिडेट का सीएचएसएल का 2018 का फर्स्ट और सेकंड पेपर क्लियर हो चुका है, उन सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है कि उनकी टाइपिंग टेस्ट की डेट जो है वो डिक्लेयर हो चुकी है। आपको बताने वाला हूँ कि आपकी टाइपिंग टेस्ट की डेट कब से कब आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो को स्किप ना करें। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आप चैनल पर नए हैं और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको गवर्नमेंट से रिलेटेड विभिन्न प्रकार की पीडीएफ और नोटिस आपको प्रोवाइड किया जाता है, जो आपके हर एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण होता है। तो यहाँ पे बात कर रहे थे एसएससी सीएचएसएल 2018 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ एक कैंडिडेट बबलेश मीना ने आरटीआई के द्वारा पूछा था कि सर जो है यहाँ पे पॉइंट 1 है आपका जो है टाइपिंग टेस्ट फॉर CHSLE 2018 की जो एग्ज़ाम डेट है वो कब होने वाली है। यानी कि एग्ज़ाम इसका जो रिज़ल्ट जो सेकंड पेपर का आ चुका था उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होनी है, वो कब टाइपिंग टेस्ट आप कराने वाले हो। आरटीआई के द्वारा ये पूछा गया था, लेकिन उन्होंने जवाब दिया है यहाँ पर आरटीआई के माध्यम से कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट का जो शेड्यूल है वो हमारा यहाँ पे 4 अप्रैल 2020 से 12 अप्रैल 2020 के बीच रखा गया है। आप सभी कैंडिडेट का यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट जो है वो 4 अप्रैल 2020 से 12 अप्रैल 2020 के बीच आपकी टाइपिंग टेस्ट कराने वाले हैं। जी दोस्तों, यहाँ पे बहुत कम समय है। जो कैंडिडेट टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं वो कंटिन्यू करते रहे, और जिन कैंडिडेट ने शुरू नहीं किया है तो प्लीज़ उनसे रिक्वेस्ट है कि वो टाइपिंग में कम से कम 3 से 4 घंटे पूरे दिन और नाइट में अपना शेड्यूल बना करके वो टाइपिंग करें। यहाँ पर कि जो भी अच्छे इंस्टीट्यूट हैं उन पर जाकर वहाँ से थोड़ा जो है अच्छे से टाइपिंग टेस्ट के लिए आप जो है वहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे कि आप एग्ज़ाम में जितने की स्ट्रोक बताए हैं वो वहाँ पर कंप्लीट कर सको। जी हाँ दोस्तों, और आपका नंबर जो है CHSL 2018 की भर्ती में आ सके। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन या कमेंट है तो आप कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं, हम आपको उत्तर जरूर देंगे। साथ में फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं कोई छोटी सा, तब तक के लिए जय हिंद।